नमस्कार। दोस्तों अभी रिसेंटली मुंबई में मेट्रो के ट्रायल रन्स हो चुके हैं ऑन लाइन्स 2A एंड 7 एंड ये ट्रायल रन्स BEML कोचेस के हेल्प से किए गए बाय MMRDA। ये एक बहुत ही अच्छी बात है एंड इन्हीं ट्रायल रन्स के मेरे पास कुछ वीडियोस है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। ये सारे के सारे वीडियोस मैंने ट्विटर से लिए हैं, सो उनके रिस्पेक्टिव ओनर्स को मैं पूरा क्रेडिट देता हूँ एंड उनके अकाउंट के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। डू गो एंड फॉलो देम ऑन ट्विटर। तो चलिए बिना किसी देरी किए आज का ये वाला एपिसोड शुरू करते हैं।
अगर आपको आज का ये वाला एपिसोड पसंद आया होगा तो जल्दी से लाइक करिए एंड ये वीडियो को शेयर भी कीजिए। एंड साथ ही में अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो देर किस बात की, सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे जो लाल वाला बटन है सब्सक्राइब का, उसको दबा दीजिए। एंड साथ ही में मास्क पहनते रहे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते रहे एंड अपना वैक्सीन भी ले। सो थैंक यू। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, वंदे मातरम।